Welcome to Maundy Thursday, which is a very important day to remember before Jesus was crucified. Today, Jesus spent time with his disciples, you know, and there he washed the feet of his disciples and also celebrated his last Lord's Supper before crucifixion. And so for the theme for today for our worship is, as you remember, Jesus gives his disciples a new commandment and institutes the Lord's Supper. Jesus said, "A new commandment I give to you, that you love one another even as I have loved you." आज के मौंदी थर्सडे की आराधना में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज के दिन हम लोग देखते हैं कि खुदावन यीशु मसीह ने अपने शिष्यों के साथ अंतिम भोज किया और उसके बाद उन्होंने अपने शिष्यों के पैर धोए और उन्होंने अपने शिष्यों को एक नई आज्ञा दी और उन्होंने प्रभु भोज के अनुष्ठान को स्थापित किया, और जिसमें प्रभु यीशु का वचन हमें ऐसे बताता है, मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि एक दूसरे से प्रेम रखो जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा, वैसे ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो। Let us adore and praise God as we sing praises to the Lord. Let's look to the Lord in prayer. Almighty and most gracious Father, we thank you for the gift of this wonderful sacrament, the perpetual memorial of the passion of your dear Son. Grant us so to receive him in these sacred mysteries, that he may bring forth in us the fruit of his redeeming work, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. आइए आज के दिन के लिए हम लोग विशेष प्रार्थना में जाएंगे। हे सर्वशक्तिमान और अत्यंत दयालु पिता,
हम आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें यह अद्भुत अनुष्ठान का उपहार प्रदान किया जो आपके प्रिय पुत्र प्रभु यीशु के दुख भोग की स्थायी स्मृति है। हमें ये वर दीजिए कि हम इन पवित्र रहस्य को इस रीति से ग्रहण करें जिससे वे अपने उद्धार कार्य के फल हम में उत्पन्न कर सके। उन्हीं के द्वारा जो आपके पवित्र आत्मा के साथ एक परमेश्वर है, अब और सदा सर्वदा जीवित और राज्य करते हैं। आमेन। द रिस्पॉन्सिव रीडिंग दिस इवनिंग हैज बीन टेकन फ्रॉम साम 116 वर्सेस 1-2 एंड 12-19। प्लीज रिस्पॉन्ड बाय सेइंग, ओ लव द लॉर्ड ऑल यी हिज सर्वेंट्स। I love the Lord because He has heard my voice and my pleas for mercy. Because He inclined His ear to me, therefore I will call on Him as long as I live. What shall I render to the Lord for all His benefits to me? I will lift up the cup of salvation and call on the name of the Lord. I will pay my vows to the Lord in the presence of all His people. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. O Lord, I am your servant. I am your servant, the son of your maidservant. You have loosed my bonds. I will offer to you the sacrifice of thanksgiving and call on the name of the Lord. I will pay my vows to the Lord in the presence of all His people, in the courts of the house of the Lord, in your midst, O Jerusalem, praise the Lord. First reading is from the book of Exodus, chapter 12, verses 1-8 and 11-14. Exodus, chapter 12, verses 1-8, 11-14. Now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be your beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Speak to all the congregation of Israel, saying, On the 10th day of this month, every man shall take for himself a lamb, according to the house of his father, a lamb for a household. And if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor next to his house take it according to the number of the persons, according to each man's need you shall make your count for the lamb. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year. You may take it from the sheep or from the goats. Now you shall keep it until the 14th day of the same month. Then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at twilight, and they shall take some of the blood and put it on the two doorposts and on the lintel of the house where they eat it. Then they shall eat the flesh on that night, roasted in fire, with unleavened bread and with bitter herbs they shall eat it. And thus you shall eat it, with a belt on your waist, your sandals on your feet, and your staff in your hand. So you shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. For I will pass through the land of Egypt on that night, and will strike all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast. And against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
Now the blood shall be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as a feast to the Lord throughout your generations. You shall keep it as a feast by an everlasting ordinance. This is the word of God. Thanks be to God. आज का पहला बाइबल पाठ लिया गया है निर्गमन की पुस्तक उसका 12वां अध्याय उसकी पहली आयत से लेकर 8वीं आयत तक और फिर 11वीं आयत से लेकर उसकी 14वीं आयत तक। फसह का पर्व। फिर यहोवा ने मिस्र देश में मूसा और हारून से कहा, ये महीना तुम लोगों के लिए आरंभ का ठहरे, अर्थात वर्ष का पहला महीना यही ठहरे। इसराइल को की सारी मंडली से इस प्रकार कहो, इसी महीने के 10वें दिन को तुम अपने अपने पितरों के घरानों के अनुसार घराने पीछे एक एक मेमना ले रखो, और यदि किसी के घराने में एक मेमने के खाने के लिए मनुष्य कम हो तो वह अपने सबसे निकट रहने वाले पड़ोसी के साथ प्राणियों की गिनती के अनुसार एक मेमना ले रखे, और तुम हरेक के खाने के अनुसार मेमने का हिसाब करना। तुम्हारा मेमना निर्दोष और एक वर्ष का नर हो, और उसे चाहे भेड़ों में से ले लेना चाहे बकरियों में से, और इस महीने के 14वें दिन तक उसे रख छोड़ना। और उस दिन गोधुली के समय इसराइल की सारी मंडली के लोग उसे बलि करें, तब वह उसके लहू में से कुछ लेकर जिन घरों में मेमने को खाएंगे उनके द्वारों के दोनों अलंगों और चौखट के सिर पर लगाएं, और वे उसके मांस को उसी रात आग में भूंजकर अखमीरी रोटी और कड़वे सागपात के साथ खाएं। 11वीं आयत से, और उसके खाने की यह विधि है, कमर बांधे, पाँव में जूती पहने और हाथ में लाठी लिए हुए उसे फुर्ती से खाना। वह तो यहोवा का पर्व होगा, क्योंकि उस रात को मैं मिस्र देश के बीच में होकर जाऊंगा और मिस्र देश के क्या मनुष्य क्या पशु सबके पहलौटों को मारूंगा, और मिस्र के सारे देवताओं को भी मैं दंड दूंगा। मैं यहोवा हूँ। और जिन घरों से तुम रहोगे उन पर वह लहू तुम्हारे लिए चिन्ह ठहरेगा, अर्थात मैं उस लहू को देखकर तुमको छोड़ जाऊंगा, और जब मैं मिस्र देश के लोगों को मारूंगा तब वह विपत्ति तुम पर ना पड़ेगी और तुम नष्ट न होगे, और वह दिन तुमको स्मरण दिलाने वाला ठहरेगा, और तुम उसको यहोवा के लिए पर्व करके मानना। वह दिन तुम्हारी पीढ़ियों में सदा की विधि जानकर पर्व माना जाए। परमेश्वर अपने वचन के पढ़े और सुने जाने पर हम सबको आशीष दे। आमीन। The second Bible reading is taken from 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 29. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 29. For I received from the Lord the teaching that I passed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was betrayed, took a piece of bread, gave thanks to God, broke it and said, "This is my body which is for you. Do this in memory of me." In the same way, after supper, he took the cup and said, "This cup is God's new covenant, sealed with my blood. Whenever you drink it, do it in memory of me." This means that every time you eat this bread and drink from the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. It follows that if anyone eats the Lord's bread or drinks from his cup in a way that dishonors him, he is guilty of sin against the Lord's body and blood. So then, everyone should examine himself first, then eat the bread and drink from the cup. For if he does not recognize the meaning of Lord's body when he eats the bread and drinks from the cup, he brings judgment on himself as he eats and drinks. आज का दूसरा पाठ वचन लिया गया है पहला कुरंथियों उसका 11वां अध्याय 23वीं आयत से। क्योंकि यह बात मुझे प्रभु से पहुंची और मैंने तुम्हें भी पहुंचा दी कि प्रभु यीशु ने जिस रात वह पकड़वाया गया रोटी ली और धन्यवाद करके उसे तोड़ी और कहा, यह मेरी देह है जो तुम्हारे लिए है, मेरे स्मरण के लिए यही किया करो।
इसी रीति से उसने बियारी के पीछे कटोरा भी लिया और कहा, यह कटोरा मेरे लहू में नई वाचा है, जब कभी पियो तो मेरे स्मरण के लिए यही किया करो, क्योंकि जब कभी तुम यह रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो तो प्रभु की मृत्यु को जब तक वह ना आए प्रचार करते रहो। इसलिए जो कोई अनुचित रीति से प्रभु की रोटी खाए या उसके कटोरे में से पिए वह प्रभु की देह और लहू का अपराधी ठहरेगा। इसलिए मनुष्य अपने आप को जांच लें और इसी रीति से इस रोटी में से खाएं और इस कटोरे में से पिएं, क्योंकि जो खाते पीते समय प्रभु की देह को ना पहचाने वह इस खाने और पीने से अपने ऊपर दंड लाता है। परमेश्वर अपने वचन के पढ़े और सुने जाने पर आशीष दे। आमीन। Gospel reading has been taken from the Gospel according to John, chapter 13, verses 1 to 17 and 34 to 35. It was just before the Passover festival. Jesus knew that the hour had come for him to leave the world and go to the Father. Having loved his own who were in the world, he loved them to the end. The evening meal was in progress, and the devil had already prompted Judas, the son of Simon Iscariot, to betray Jesus.
Jesus knew that the Father had put all things under his power, and that he had come from God and was returning to God. So he got up from the meal, took off his outer clothing, and wrapped a towel around his waist. After that, he poured water into a basin and began to wash his disciples' feet, drying them with the towel that was wrapped around him. He came to Simon Peter, who said to him, "Lord, are you going to wash my feet?" Jesus replied, "You do not realize now what I am doing, but later you will understand." "No," said Peter, "you shall never wash my feet." Jesus answered, "Unless I wash you, you have no part with me." "Then, Lord," Simon Peter replied, "not just my feet, but my hands and my head as well." Jesus answered, "Those who have had a bath need only to wash their feet. Their whole body is clean, and you are clean, though not every one of you." For he knew who was going to betray him, and that was why he said, "Not everyone was clean." When he had finished washing their feet, he put on his clothes and returned to his place. "Do you understand what I have done for you?" he asked him. "You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. I have set you an example that you should do as I have done for you. Very truly I tell you, no servant is greater than his master, nor is a messenger greater than the one who sent him. Now that you know these things, you will be blessed if you do them. A new command I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples, if you love one another." In our intercession, let us join our prayer for the whole human family with the unceasing prayer of Christ the Lord. Heavenly Father, we pray for justice and peace in the whole world and for fullness of life for everyone. Lord, in your mercy, hear our prayer. हम समस्त मानव जाति के लिए प्रार्थना करें और अपनी प्रार्थनाओं को प्रभु यीशु मसीह के निरंतर निवेदन के साथ समर्पित करें। हे पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि समस्त संसार में न्याय और शांति स्थापित हो और प्रत्येक व्यक्ति भरपूर जीवन प्राप्त करे। हे दयावान प्रभु, हमारी प्रार्थना सुनिए। For all who live in this city, for the removal of all that divides us for each other, and for true harmony in our country. Lord, in your mercy, hear our prayer. For all engaged in agriculture, industry, and commerce, for all workers skilled and unskilled, and for all those who defend our country. Lord, in your mercy, hear our prayer. For teachers and students, scientists, artists, and writers, and for all who influence the minds and hearts of others. Lord, in your mercy, hear our prayer. उन सब लोगों के लिए जो दुखी हैं, बेरोजगार हैं, भूखे प्यासे हैं, दरिद्र और दलित हैं, बीमार और मरणासन्न हैं, और उन सब व्यक्तियों के लिए जो ऐसे लोगों की सेवा और सहायता करते हैं, हे दयावान प्रभु, हमारी प्रार्थना सुनिए। हमारे तथा अन्य देशों के सब शासकों के लिए, विशेषकर हमारे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इस राज्य के राज्यपाल और मुख्यमंत्री, और उनके लिए भी जो लोगों पर किसी प्रकार का अधिकार रखते हैं, हे दयावान प्रभु, हमारी प्रार्थना सुनिए। संपूर्ण मसीह समाज की एकता और मेल मिलाप के लिए और समस्त संसार में उनकी गवाही और सेवा कार्य के लिए, हे दयावान प्रभु, हमारी प्रार्थना सुनिए। फॉर योर होल चर्च इन आवर कंट्री, फॉर इट्स काउंसिल्स एंड लीडर्स,
especially for PC Singh, our moderator, A. Dhamraraj Rasalam, moderator of the Church of South India, and G. Varghese Ma Theodosius, Metropolitan of Marthoma Church, for Varis, our bishop, for Timothy, Dennis, Jay Kumar, our presbyters, our lay leaders, Ashish, Samuel, Anurag, Smith, and all other ministers of your church, that they may be faithful in their ministry. Lord, in your mercy, hear our prayer, that with all your people who have faithfully served you in this life, you also may share in the eternal joy of your kingdom. Lord, in your mercy, hear our prayer. Let us say together, hasten, Heavenly Father, the coming of your kingdom, and grant these petitions which we offer in the name of your Son, our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. कन्फेशन ऑफ सिन, आइए पापंकार की प्रार्थना में जाएंगे। प्रिय भाई और बहनों, हमारे प्रभु यीशु मसीह ये कहते हैं, हमारा प्रभु परमेश्वर एकमात्र प्रभु है, तो प्रभु अपने परमेश्वर को अपने संपूर्ण हृदय, संपूर्ण प्राण, संपूर्ण बुद्धि और संपूर्ण शक्ति से प्रेम कर, ये पहली आज्ञा है। दूसरी ये है, अपने पड़ोसी को तू अपने समान प्रेम कर, इनसे बड़ी और कोई भी आज्ञा नहीं है। God so loved the world that he gave his only son Jesus Christ to save us from our sins, to be our advocate in heaven, and to bring us to eternal life. Let us therefore confess our sins in penitence and faith, firmly resolved by God's grace to keep his commandments and to live in love and peace with all people. Let us all say the prayer together. Almighty God, our Heavenly Father, we have sinned against you and against one another in thought and word and deed, in the evil we have done and in the good we have not done, through ignorance, through weakness, through our own deliberate fault. We are truly sorry and repent of all our sins. For the sake of your Son, Jesus Christ, who died for us, forgive us all that is past and grant that we may serve you in newness of life. To the glory of your name. Amen. Almighty God, who forgive all who forgive one another and truly repent of their sin, have mercy on us. Pardon and deliver us from all our sins. Confirm and strengthen us in all goodness. And keep us in life eternal
to Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Thanks be to God. Let us share the peace of the Lord with each other. As we have confessed our sins, let us be in peace with Jesus and with each other. We are the body of Christ. In the one Spirit, we were all baptized into one body. Let us pursue all that makes for peace and builds up our common life. The peace of the Lord be always with you. And also with you. Today, Thursday in Holy Week, or Maundy Thursday, is the first of the three great days before Easter. As you remember once again that Jesus Christ washed his disciples' feet and gave a new commandment to love each other as he loved his own disciples and washed their feet. So today, we are not able to do so, washing each other's feet due to COVID restrictions. But as we read these verses from the Bible, may God help us to humble ourselves before Him. Jesus said, "You know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and their great men exercise authority over them. It shall not be so among you. Whoever would be great among you must be your servant, and whoever would be first among you must be your slave." यीशु ने उन्हें पास बुलाकर कहा, तुम जानते हो कि अन्य जातियों के हाकिम उन पर प्रभुता करते हैं और जो बड़े हैं वे उन पर अधिकार जताते हैं, परंतु तुम में ऐसा ना हो। परंतु जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वह तुम्हारा सेवक बने। Whoever wants to be first must be last of all and servant of all. तब उसने बैठकर बारह को बुलाया और उनसे कहा, यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने। If I, then, your Lord and teacher, have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. I have given you an example that you also should do as I have done to you. यदि मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पांव धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पांव धोना चाहिए, क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी वैसा ही किया करो। This is my commandment that you love one another as I have loved you. No one has greater love than this, to lay down one's life for one's friends. मेरी आज्ञा ये है कि जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा वैसे ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखा करो। इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपना प्राण दे। If any want to become my followers, let them deny themselves, take up their cross and follow me. For those who want to save their life will lose it, and those who lose their life for my sake will find it. तब यीशु ने अपने चेलों से कहा, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप का इनकार करे और अपना क्रूस उठाए और मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वह उसे खोएगा और जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा वह उसे बचाएगा। द अपोस्टल पॉल सेड, गॉड शोज हिज लव फॉर अस इन दैट व्हाइल वी वर येट सिनर्स क्राइस्ट डाइड फॉर अस। परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे तभी मसीह हमारे लिए मरा। The Son of Man did not come to be served, but to serve
and to give his life as a ransom for many. जैसा कि मनुष्य का पुत्र वह इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, परंतु इसलिए आया कि आप सेवा टहल करें और बहुतों की छुड़ौती के लिए अपने प्राण दें। जीसस सेड, यू आर दोज हु हैव कंटिन्यूड विथ मी इन माय ट्रायल्स, यू शैल ईट एंड ड्रिंक एट माय टेबल इन माय किंगडम। परंतु तुम वह हो जो मेरी परीक्षाओं में लगातार मेरे साथ रहे, और जैसे मेरे पिता ने मेरे लिए एक राज्य ठहराया है, वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ठहराता हूँ, ताकि तुम मेरे राज्य में मेरी मेज पर खाओ पियो, वरन सिंहासनों पर बैठकर इज़राइल के 12 गोत्रों का न्याय करो। Let us pray. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Throughout his earthly ministry, Jesus Christ continued to train his disciples. Now, the earthly ministry of Christ was coming to its culmination, and so the training of the disciples was about to conclude. Apni puri sevkai mein प्रभु यीशु अपने चेलों को शिक्षा देते रहे, और अब समय आ चुका था कि उनकी सांसारिक सेवकाई समाप्त होने वाली थी और वो अपने शिष्यों की जो ट्रेनिंग थी उसको भी पूर्ण कर रहे थे। Thus the last supper of Christ with the disciples has two distinctive elements. There is a farewell speech and also the final training session. जब प्रभु यीशु प्रभु बोध की स्थापना करते हैं अपने चेलों के साथ, तो उसमें एक उनका संदेश है जो चेलों से बिछड़ने से पहले वो उनको दिया चाहते हैं, और संग संग वो एक बड़ी शिक्षा उनको दे छोड़ते हैं। इन हिज फेयरवेल स्पीच विच इज डिलीवर्ड विद द क्लोज ग्रुप ऑफ 12 डिसाइपल्स, जीसस प्रेजेंट्स हिज एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम द डिसाइपल्स एंड ही ऑफर्स अ प्रेयर फॉर देम। और इस आखिरी समय में प्रभु ना सिर्फ अपनी इच्छा अपने शिष्यों पर प्रकट करते हैं, संग संग वो उनके लिए प्रार्थना भी करते हैं। इन द फाइनल ट्रेनिंग सेशन द डिसाइपल्स वर इंट्रोड्यूस्ड टू अ न्यू कमांडमेंट वेयर जीसस इनएक्ट्स व्हाट ही टीचेस। प्रभु यीशु जो शिक्षा अब अंतिम समय में अपने चेलों को दिया चाहते हैं, वो ना सिर्फ उनको कह सुनाएंगे जो कि एक नई आज्ञा होगी, बल्कि उस आज्ञा को कर के भी दिखाएंगे। इन द जूविश कस्टम सैंडल्स वर कॉमन फुटवेयर इन द टेरा,
One's feet would usually get soiled with dust when one walked around on the streets. Thus, it was customary that water was made available at the doorstep so that one could wash the feet before entering the house. Mostly, one was expected to wash their own feet. जो यहूदी समाज में था उसमें अक्सर लोग सैंडल पहना करते थे और बाहर सड़कों में चलने से उनके पैरों पर धूल मिट्टी लग जाती थी और इसलिए प्रावधान था कि इससे पहले कोई घर के अंदर प्रवेश करे वहाँ पर पानी रखा जाता था ताकि वो अपने पैरों को उससे धो लें और अक्सर लोग को अपने पैर अपने आप धोने की जिम्मेदारी होती थी बट द रिच एंड एफ्लुएंट मेड एन एक्सेप्शन They would employ slaves to wash their feet instead. लेकिन जो अमीर लोग होते थे वो दास को नियुक्त करते थे ताकि जब वो आए तो अपने पैर स्वयं ना धोएं बल्कि दास उनके पैर को धोए Thus when Jesus went down to wash disciples' feet, it was a radical act on the behalf of a religious teacher to take upon himself the role of a slave. और इस समय जब प्रभु यीशु झुक जाते हैं और झुक के अपने चेलों के पैर धोते हैं तो एक धार्मिक गुरु का ऐसा करना एक अनहोना कार्य था और एक धार्मिक गुरु ने एक दास का रूप ले लिया थ्रू द एक्ट ऑफ फीट वॉशिंग जीसस वॉज इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू कमांडमेंट टू हिज डिसाइपल्स और पैर धोने के द्वारा अपने चेलों के पैर धोने के द्वारा प्रभु यीशु एक नई आज्ञा अपने शिष्यों को दे रहे थे Because of the Jewish background, the disciples were well aware of the Ten Commandments that God had given to people of Israel through Moses. चेले जो थे यहूदी थे और वो उन दस आज्ञाओं को जानते थे जो परमेश्वर ने मूसा के द्वारा अपने लोगों को दी थी The disciples were also aware that Jesus in his own discourse had summarized the entire law into two commandments. जो चेले थे वो ये भी जानते थे कि प्रभु ने अपनी शिक्षाओं में जो संपूर्ण वाचा थी उसका एक सार दो बड़ी आज्ञाओं के रूप में उनको प्रस्तुत कर दिया था डैट इज टू लव गॉड एंड टू लव वंस नेबर वो ये कि परमेश्वर से प्रेम रखें और अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखें बट वाई इज दिस डे कॉल्ड द मॉन्डी थर्सडे आज के दिन को हम मॉन्डी थर्सडे क्यों कहते हैं मॉन्डी इज डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड मैंडेटम व्हिच मींस द कमांडमेंट जो मॉन्डी है वो एक लैटिन शब्द उससे निकलता है जिसका अर्थ होता है आज्ञा और क्योंकि प्रभु यीशु ने आज एक नई आज्ञा दी इसलिए हम इस दिन को मॉन्डी थर्सडे के रूप में जानते हैं दिस डे इज कॉल्ड मॉन्डी थर्सडे बिकॉज जीसस गेव अ न्यू कमांडमेंट ऑन दिस डे To love one another was a new commandment, but love as such finds a great emphasis in Gospel of John. एक दूसरे से प्रेम करना एक नई आज्ञा थी जो प्रभु यीशु अपने चेलों को दे रहे थे लेकिन जब बात प्रेम की आती है तो यूहन्ना की इंजील में इसका बहुत अत्यधिक इस पर जोर दिया गया है In John chapter 1 to 12, the word love appears at least 12 times. And it appears 46 times in chapter 13 to 21. अगर यूहन्ना के सुसमाचार को हम देखें तो पहले 12 जो अध्याय हैं उसमें प्रेम जो शब्द है करीब 12 बार आया है और उसके बाद जो अध्याय हैं अध्याय 13 से 21 उसमें जो शब्द प्रेम है वो 46 बार आया है It is important to note here that the new commandment love one another may appear similar to the second great commandment that is love the neighbor as oneself kai baar hame lagta hai ki ye jo aagya prabhu yeshu keh rahe hain nayi aagya hai jo kehti hai hum ek dusre se prem kare ye aagya bilkul waisi hi dikhti hai jaisi wo dusri mahan aagya ki hum apne padosi se apne saman prem rakhe but when we look to both the commandments very carefully we find that they are very distinct अगर हम इन दोनों आज्ञाओं को जो एक सी जान पड़ती हैं ध्यान से देखें तो हम जानेंगे कि उनमें एक भिन्नता है लविंग अ नेबर एज वन सेल्फ इज अ ब्रॉड एंड इंक्लूसिव कमांडमेंट जब हम बात करते हैं कि हमें अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम करना है
तो हम संपूर्ण मानव जाति के लिए बात कर रहे हैं. बट वेन द कमांडमेंट इज लव वन अनदर, इट इज एन एक्सक्लूसिव कमांडमेंट. लेकिन जब आज्ञा यह है कि हम एक दूसरे से प्रेम रखें, तो एक ऐसी आज्ञा जो है जो एक विशेष जनसमूह के लिए है, विच इज़ टू बी एक्सरसाइज विद इन द क्रिश्चियन कम्युनिटी, जिसको हमें मसीह समाज में ही होके हमें इसको पूरा करना है. ऑन दिस मॉन्डी थर्सडे लेट अस ब्रीफली मेडिटेट ऑन द इम्प्लीकेशन ऑफ ड्यू दिस न्यू कमांडमेंट इन आर लाइफ. ये जो नई आज्ञा प्रभु येशु ने दी, जो हम मॉन्डी थर्सडे मना रहे हैं, तो हम तीन बातें हैं जो हम इससे सीख सकते हैं. द फर्स्ट इज वी आर कमांडेड टू लव ईच अदर इन स्पाइट ऑफ आर शॉर्टकमिंग्स. हमें एक दूसरे से प्रेम करना है, भले ही हम में कितनी ही कमियां क्यों ना हो. द डिसाइपल्स ऑफ जीसस वर फार फ्रॉम बीइंग परफेक्ट, दे एग्जिबिटेड लॉट ऑफ शॉर्टकमिंग्स. जो प्रभु यीशु के चेले थे वो ऐसा नहीं थे कि एकदम समृद्ध थे, उनमें कोई कमी नहीं थी, उनमें बहुत सी गलतियां थी. वी नो दैट बोथ जेम्स एंड जॉन वर एम्बिशियस ऑफ सिक्योरिंग प्राइम पोजिशंस इन गॉड्स किंगडम. हम याकूब और यहुन्ना को जानते हैं, वो प्रभु के राज्य में एक महत्वपूर्ण स्थान पाने की इच्छा रखते थे. दे वॉन्टेड टू बी एनथ्रोन ऑन जीसस राइट एंड लेफ्ट इन हिज किंगडम. उनकी ये इच्छा थी कि जब प्रभु येशु अपने राज्य में आए तो एक उनके दाएं और दूसरा उनके बाएं बैठे. वी ऑल्सो नो दैट पीटर हु वॉज ऑलवेज ब्रेव एंड क्विक टू एक्ट वुड डिनाई जीसस 3 times वेरी सून. यही पतरस, जिसको हम जानते हैं, जो कि बहुत हिम्मत दिखाता था, जल्दबाजी करता था, वही प्रभु यीशु का 3 इनकार करने पर था. वी नो दैट जूडस हु वॉज होल्डिंग द ट्रेजरी एंड नाउ पार्टेकिंग इन द लॉर्ड्स सपर वुड बिट्रे जीसस फॉर द 30 ऑफ सिल्वर. यहूदा, जिसके पास सभी चेलों का खजाना था, धन संपत्ति वो संभालता था, वही दास जो है प्रभु येशु को 30 के सिक्कों में बेच देगा. हाउएवर इवन विद दीज एंड मोर शॉर्टकमिंग्स ईच ऑफ देम वर द चोजन डिसाइपल्स ऑफ जीसस. इन सब कमियों के बावजूद, इन सब घटी के बावजूद, ये जो थे प्रभु येशु के चेले थे, चुने हुए चेले थे. इट इज रिटन इन जॉन 13:1 Having loved his own who were in the world, he loved them till the end. जिनसे वो प्रेम करता था जो इस संसार में थे, वो उनको अंत तक प्रेम करता रहा. उसके प्रेम में कभी कमी ना आई. In our personal life, we harbor much expectation from those within our community and fellowship. मैं और आप अपने जीवन में, हमारे अपने समूह में, अपने congregation में जो लोग होते हैं, हम उनसे बहुत सी आशाएं रखते हैं. एंड सिंस वी मूव एंड वर्क इन क्लोज प्रॉक्सिमिटी विद ईच अदर, वी सून डिस्कवर द शॉर्टकमिंग्स ऑफ ईच अदर. और क्योंकि हम एक संग बहुत हद तक उठते बैठते हैं, कार्य करते हैं, प्रयास करते हैं, हम जल्दी एक दूसरे की कमियों को भी पहचान जाते हैं. इट बिकम्स अ चैलेंज टू वर्क इन क्लोज एसोसिएशन विद दोज हु डू नॉट मैच विद आर एक्सपेक्टेशन. और उन लोगों के संग काम करना जो हमारी इच्छा पर और हमारी अपेक्षा पर खरे नहीं उतरते, हमें कठिनाई होती है कि हम उनके संग कार्य कर पाएं. हमें प्रभु यीशु से सीखना है, जो अपने चेलों से प्रेम करता रहा, भले ही उनमें कितनी ही घटी और कमी क्यों ना हो. जीसस कंटिन्यू टू लव हिज डिसाइपल्स इन स्पाइट ऑफ देयर फ्लॉज एंड इन एडिक्वेसीज. जीसस न्यू that you and I would confront such challenge in Christian life. प्रभु येशु जानते थे कि मैं और आप भी इसी परेशानी का, कठिनाई का, समस्या का हम सामना करेंगे, और इसीलिए उन्होंने एक नई आज्ञा दी कि हम एक दूसरे से प्रेम करें, चाहे हमारे जीवन में कितनी ही घटी ना हो. And that's why Jesus gave a new commandment to love one another in spite of our shortcomings. The second thing is this, that we are commanded to love each other even when we ought not to. दूसरी बात यह है कि हमें यह आज्ञा है कि हमें एक दूसरे से प्रेम करें, उस समय भी जब हमें प्रेम करने के लिए कोई बाध्य नहीं कर सकता.
John 13:3 says, Jesus, knowing that the Father had given all things into his hand, and that he had come from the Father and was going to the Father, got up from the table, took off his outer clothes, and tied a towel around him to wash disciples' feet. प्रभु यीशु ने यह जानकर कि पिता ने सब कुछ उसके हाथों में कर दिया है और ये कि वो परमेश्वर से आया था और परमेश्वर को जाता है, उसने अपने बाहरी वस्त्र उतारे और एक तौलियों को अपने आसपास लपेटा और वो अपने चेलों के पैर धोने लगा. इन अदर वर्ड्स, जीसस वॉज वेल अवेयर ऑफ हिज डिवाइन ओरिजिन एंड ग्लोरिफाइड डेस्टिनी. प्रभु यीशु जानते थे कि वो सचमुच ईश्वर के पुत्र हैं और वो जानते थे उस महिमा को जो उनको मिलने वाली है. ही वॉज वेल अवेयर दैट नाउ ऑल थिंग्स वर सब्जेक्टेड टू हिम एंड दैट ही इज अबव ऑल. प्रभु यीशु इस समय जानते थे कि सारी बातें अब उनके अधिकार में हैं और वो सभी बातों के ऊपर हैं. येट बीइंग अवेयर ऑफ हिज डिविनिटी एंड ग्लोरिफाइड स्टेटस, ही हम्बल्ड हिमसेल्फ टू वॉश डिसाइपल्स फीट. ये सब जानते हुए कि उनके अधिकार में सब कुछ है और वो सर्वोच्च हैं, वो झुके और अपने आप को इतना दीन किया कि अपने चेलों के पैरों को भी धोया. जीसस डिड नॉट रिक्वायर टू डू सो. प्रभु यीशु को ऐसा करने की कोई आवश्यकता नहीं थी. ही हैड अ हम्बल बर्थ. उनकी जो जन्म था वो बहुत ही दीन था. ही हैड अ हम्बल लाइफ एंड लिविंग. उनका जो जीवन शैली थी वो भी बहुत ही साधारण थी. एंड दस देर वॉज नो फर्दर नीड टू एस्टैब्लिश हिज ह्यूमिलिटी. इसलिए कोई और आवश्यकता नहीं थी कि प्रभु यीशु और कुछ कर दिखाएं कि हम जाने कि वो कितने दीन हैं. ही ऑग्ड नॉट टू हैव वॉश डिसाइपल्स फीट, बट जीसस लव इज ऑल एम्ब्रेसिंग एंड अनकंडीशनल. कोई आवश्यकता नहीं थी कि प्रभु यीशु झुक गए अपने चेलों के पैर धोते, लेकिन वो चाहते थे कि चेले जाने कि उनका प्रेम जो है वो सभी को ग्रहण करता है और बिना किसी मतभेद के प्रभु का प्रेम ग्रहण करता है. इन प्रेजेंट टाइम्स यू एंड आई आर मोर अकस्टम टू लविंग दोज हु मे ब्रिंग अस सम बेनिफिट. जिस समय में मैं और आप अपने आप को पाते हैं, अक्सर हम उन लोगों के विषय में चिंता करते हैं या प्रेम रखते हैं जो हमें कुछ फायदा कर सकते हैं. अ लव इज़ वेरी सब्जेक्टिव, कंडीशनल एंड सेल्फ सीकिंग. हमारा जो प्रेम है वो केवल अपने बारे में सोचता है, वो चाहता है कि कहाँ मेरा फायदा है और वो मतभेद करना जानता है. हाउएवर जीसस प्रेजेंस अ चैलेंज टू अस दैट वी शुड लर्न टू लव ईच अदर इवन व्हेन वी ऑग्ड नॉट टू. लेकिन प्रभु यीशु का प्रेम और उनका जो नया आज्ञा है वो हमें प्रोत्साहित करती है, चुनौती देती है, ताकि हम उस समय भी प्रेम करें जब हमें प्रेम करने के लिए कोई बात बाध्य नहीं कर सकती. द थर्ड एंड फाइनल थिंग फॉर अ मेडिटेशन इज वी आर कमांडेड टू लव ईच अदर. हमें यह आज्ञा दी गई कि हम एक दूसरे से प्रेम करें. बिकॉज एज पर द गॉस्पल दिस इज द ग्रेटेस्ट टेस्टिमनी दैट वी आर डिसाइपल्स ऑफ क्राइस्ट. सुसमाचार बताते हैं अगर हम सचमुच ऐसा कर पाए कि हम एक दूसरे से प्रेम कर पाए तो यह सबसे बड़ी गवाही होगी कि मैं और आप प्रभु यीशु के चेले हैं. जीसस सेज इन जॉन चैप्टर 13 वर्स 34 एंड 35, आई गिव यू दिस न्यू कमांडमेंट दैट यू लव वन अनदर. मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूं कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो. जस्ट एज आई हैव लव्ड यू, यू ऑल्सो शुड लव वन अनदर. जैसा मैंने तुमसे प्रेम किया है तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो. बाय दिस एवरी वन विल नो दैट यू आर माई डिसाइपल्स इफ यू हैव लव फॉर वन अनदर. अगर तुम्हारे में एक दूसरे के लिए प्रेम होगा तो सब जान जाएंगे कि तुम मेरे चेले हो. इन ऑर्डर टू एस्टैब्लिश एंड टू बी अ विटनेस दैट वी आर डिसाइपल्स ऑफ क्राइस्ट, ये बात दिखाने के लिए और प्रमाणित करने के लिए कि मैं और आप प्रभु यीशु के चेले हैं, नॉट ऑल ऑफ अस कैन बी इफेक्टिव प्रीचर्स. हम सभी जो हैं बड़े अच्छे प्रचारक नहीं बन सकते और नॉट ऑल ऑफ अस कैन बी पावरफुल प्रेयर वॉरियर्स.
हो सकता है हम सभी उस तरह आत्मा से प्रार्थना ना कर पाएं, जोश में प्रार्थना ना कर पाएं जैसे कुछ लोग कर पाते हैं, और नॉट ऑल ऑफ अस कैन बी पॉपुलर मिरेकल वर्कर। हो सकता है मेरे और आपके द्वारा, हमें से बहुतों के द्वारा आशय कर्म ना हो पाए। हाउएवर, इफ वी आर एबल टू लव ईच अदर द वे जीसस लव हिज डिसाइपल्स, द वर्ल्ड वुड नो दैट वी आर द डिसाइपल्स ऑफ क्राइस्ट। लेकिन हम सभी के पास ये मौका है कि मैं और आप एक दूसरे से वैसा ही प्रेम कर सकें जैसा प्रभु यीशु ने अपने चेलों से किया, ताकि संसार जाने कि मैं और आप प्रभु यीशु के चेले हैं। इन द कोरोना वायरस पैंडेमिक, मोस्ट ऑफ अस विल नॉट गेट अपॉर्चुनिटी टू पार्टिसिपेट इन द सेरेमोनियल एक्ट ऑफ फीट वॉशिंग इन द चर्च ऑन मॉन्डे थर्सडे, क्योंकि हम कोरोना वायरस महामारी में हैं। हम सभी के पास ये मौका नहीं रहेगा कि मैं और आप, जैसा एक प्रथा होती है कि हम एक दूसरे के पैर धोते हैं, हम चर्च में आके ऐसा कर पाएं। और रेवरेंड टिमोथी शॉ, हमारे प्रेसबिटर इंचार्ज, ने प्लान किया है कि वो हमें दिखाएंगे कि किस रूप से प्रभु यीशु ने अपने चेलों के पैर धोए। रेवरेंड टिमोथी शॉ और प्रेसबिटर इंचार्ज वर शेयरिंग दैट दे आर गोइंग टू प्रोजेक्ट इन विजुअल फॉर्म हाउ जीसस washed his disciples' feet. We may not be able to wash each other's feet, but each of us have equal opportunity to love one another wherever we are. हो सकता है कि हम इस मॉन्डी थर्सडे को पैर धोने की विधि में सम्मिलित ना हो पाएं, लेकिन हम सभी को मौका है कि हम जहाँ कहीं भी हों, हम एक दूसरे से प्रेम करने वाले हो सकें। In spite of our shortcomings, and even when we ought not to, भले ही हमें कितनी कमी क्यों ना हो और भले ही हमें कोई प्रेम करने के बाध्य ना कर सकता हो, फिर भी हम प्रेम करने को तत्पर हैं। एंड इफ वी आर एबल टू डू सो, इफ वी आर एबल टू लव ईच अदर द वे जीसस लव्ड हिज डिसाइपल, द वर्ल्ड वुड नो दैट वी आर डिसाइपल्स ऑफ क्राइस्ट बाय फॉलोइंग दिस न्यू कमांडमेंट। और अगर हम ऐसा कर पाते हैं, अगर हम एक दूसरे से प्रेम कर पाते हैं जैसा प्रभु यीशु ने चेलों से प्रेम किया, तो संसार जाने का कि हम प्रभु यीशु के चेले हैं, क्योंकि हमने उनकी नई आज्ञा को पूरा किया। प्रभु हम सभी को आशीष दे। मे गॉड ब्लेस अस ऑल। आमेन। लेट अस ऑल अफर्म अवर फेथ एंड से टुगेदर, वी बिलीव इन वन गॉड द फादर द ऑलमाइटी मेकर ऑफ हेवन एंड अर्थ। We believe in one Lord, Jesus Christ, the only Son of God, eternally begotten of the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, one in being with the Father. Through him all things were made, for us and for our salvation. He came down from heaven by the power of the Holy Spirit. He was born of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered, died, and was buried. On the third day he rose again, in fulfillment of the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. We believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son. With the Father and the Son, he is worshipped and glorified. He has spoken through the prophets. We believe in one holy Catholic and Apostolic Church. We acknowledge one baptism of the forgiveness of sins. We look for the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost.
peace of God which passes all understanding. Keep your hearts and minds in the knowledge and the love of God and of His Son, Jesus Christ our Lord. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be among us and remain with us always. Amen.